Welcome to EganHub. Hello students, आज हम start करने जा रहे हैं एक new act that is Payment of Wages Act 1936. इस act में हम पढ़ेंगे कि किस तरह से wages की payment की जाती है और उसके लिए क्या-क्या provisions applicable हैं. सबसे पहले हम हमारे study objective पे आते हैं, जिसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है इस particular chapter में. Object पढ़ना है, इस act का object क्या है, applicability क्या है इस act की. टाइम ऑफ पेमेंट ऑफ वेजेस, किस टाइम पे पेमेंट होनी चाहिए वेजेस की एज पर सेक्शन 5 क्या कहता है. वेजेस जो भी पेड इन करंट कॉइन्स और करेंसी नोट एज पर सेक्शन 6. डिडक्शन मेड फ्रॉम वेजेस एज पर सेक्शन 7. फाइंस एज प्रिस्क्राइब बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी एज पर सेक्शन 8. कुछ तीन पॉइंट हमारे डिडक्शन के हैं. कैसे, एक डिडक्शन हमें पढ़नी है For absence from duties for unauthorized absence. Next हम पढ़ेंगे कोई अगर आप damage और loss करते हो तब आपकी कैसे deduction की जाएगी wages से, और कोई आप service rendered करते हैं तब आपकी deduction पे क्या रहेगा. Offences और penalties के rules इसमें क्या हैं, and last क्या-क्या forms इसमें applicable हैं. तो ये बहुत छोटा सा act चल रहे हैं, वही act का एक part है. तो start करते हैं पहले point से, that is the object of the act. इस act का object क्या है? To regulate the payment of wage to certain class of employed person, जो persons आपके यहाँ पे employed हैं, उनको किस तरह से payment जाएगी wages की, ये regulate करना इस act का काम है. Applicability क्या है इस act की? It applies in the first instance to the payment of wages to a person. ये उन particular person के ऊपर सबसे पहले लगता है जो person employed हैं. कहाँ पे? Any factory to person employed upon any railway by a railway administration or either directly or through subcontractor by a person fulfilling a contract with railway administration or ya koi aur person jo particular kisi industry mein ya other establishment mein employed hai as per section 2 clause 2 sub clause A से लेके जो define की गई है 2 sub clause G तक. ये हमें यहाँ पे नहीं पढ़ना, just applicability of act क्या है वो ये. Factory, railway administration में कोई काम कर रहा है या कोई particular subcontractor है railway administration का या कोई भी other industry या establishment में काम कर रहा है जो as per section 2 clause 2 sub clause A to sub clause G तक जाती है. ठीक है, next. The state government may after giving 3 months notice to its intention of so doing by notification official gazette extend कर सकती है provision of the act जो payment of wages act में लगती है किसी भी class of person पे जो particular किसी भी class of establishment के अंदर क्या है employed है जो वो establishment central government या state government जो specify करती है particular section में section 2 clause 2 sub clause H provided that in relation to any such establishment जो central government own करती है no such notification shall be issued except with the concurrence of that government. कोई notification issue करने की requirement नहीं है, but अगर कोई भी concurrence होता है उस particular government के साथ तब notification issue की जाती है. Nothing in this act shall apply to wages payable in respect of wage period which over such wage period average 1600 rupees a month or more. मतलब कोई भी इस particular act उन पे नहीं लगेगा जिनकी भी average wage period आपका कितना है 1600 रुपीस से ज्यादा है. ठीक है, अ मंथ का. नेक्स्ट आता है आपका सेक्शन 5. सेक्शन 5 क्या कहता है, टाइम पीरियड क्या होगा वेजेस का. द वेज ऑफ एवरी पर्सन एम्प्लॉयड इज पेड, सबको वेजेस दी जाएगी. व्हेन लेस देन 1000 है तो 7th ऑफ द फॉलोइंग मंथ में आपको वेजेस दी जाएगी. अगर मोर देन 1000 वर्कर है तो बिफोर एक्सपायरी ऑफ 10th ऑफ नेक्स्ट मंथ आपको वेजेस दिए जाएंगे. इक्वल रेम्युनरेशन एक्ट 1976 को भी आपको फॉलो करना है एज पर टाइम. सेक्शन 6 क्या कहता है, सेक्शन 6 कहता है
कि आपको वेजेस कैसे दिए जाएंगे, जो आपकी करंट करेंसी चल रही है, चाहे वेदर इन अ कॉइन्स और अ नोट्स, जो करंट चल रही है वो चल रही है। बेसिक आपको नेक्स्ट आपको चेक्स में भी दिया जा सकता है या कोई भी अदर मेथड कुछ और दिया हुआ हो। बेसिकली ज़्यादातर आजकल चेक से ज़्यादा पेमेंट की जाती है, तो यहाँ पे भी यही किया जा रहा है, आपको ज़्यादातर चेक से दिया जाएगा अगर कोई गवर्नमेंट वगैरह स्पेसिफाई कर देती है तो। ये अमेंडमेंट आई थी। नेक्स्ट आपका आता है सेक्शन 7। 7 क्या कहता है? डिडक्शन फ्रॉम वेजेस। अगर आपने कोई भी गलती करी है तो आपकी वेजेस में से डिडक्ट हो जाएगा। कौन सी गलतियां हो गई? फाइन, डिडक्शन फॉर एमिनिटीज, कोई आपने कोई अच्छी सी उनसे प्रिविलेज लिया है तो वो आपके हो सकता है वेजेस में से कट जाए। सप्लाइड बाय द एम्प्लॉयर, एडवांस पेड, ओवर पेमेंट ऑफ वेजेस, लोन, गारंटी फॉर हाउस, बिल्डिंग, या कोई भी ऐसा अमाउंट जो आपने पहले ले लिया है या आपने फाइन करवा लिया है या आपने कोई गलती कर दी है, अगर वेजेस में से कटना होगा तो कट सकता है। इन परसुएंस ऑफ द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट, पीएफ कंट्रीब्यूशन, कोऑपरेटिव सोसाइटीज, प्रीमियम फॉर लाइफ इंश्योरेंस, कंट्रीब्यूशन टू एनी फंड कॉन्स्टिट्यूटेड बाय एम्प्लॉयर और ट्रेड यूनियन, रिकवरी ऑफ लॉस या ESI कॉन्ट्रीब्यूशन, कोई भी अमाउंट है वो आपका डिडक्ट हो सकता है किससे? वेजेस से। सेक्शन 8। सेक्शन 8 क्या कहता है? फाइंस एज प्रिस्क्राइब बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, नॉट टू इम्पोज अनलेस द एम्प्लॉयर इज गिवन एन अपॉर्चुनिटी शो कॉज टू रिकॉर्ड इन द रजिस्टर। बेसिकली अगर एम्प्लॉयर को लगता है कि हाँ फाइन लगाना है तो वो लगा सकता है और रजिस्टर मेंटेन कर सकता है। डिडक्शन फॉर एब्सेंस फ्रॉम ड्यूटी फॉर अनऑथोराइज एब्सेंस, छुट्टी फालतू की करी है तो हो सकता है बिल्कुल वेजेस से डिडक्ट किया जा सकता है। एब्सेंस फॉर होल और एनी पार्ट ऑफ अ डे, इफ 10 और मोर पर्सन एब्सेंट विदाउट रीजनेबल कॉज, डिडक्शन ऑफ वेजेस अप टू 8 डेज भी की जा सकती है। डिडक्शन फॉर डैमेज, बिल्कुल अगर आपने कोई भी डैमेज किया होगा उसकी आपकी वेजेस में से कट सकता है। डिडक्शन फॉर सर्विस रेंडर, वेन अकोमोडेशन एम्यूनिटी और सर्विसेज हैंड में एक्सपेक्टेड बाय द एम्प्लॉय, अगर आप कोई भी अलग सर्विसेज ले रहे हो वो भी आपकी डिडक्ट हो सकती है। ऑफेंसेज और पेनल्टीज क्या है? ऑन कॉन्ट्रावेंशन ऑफ सेक्शन 5, कौन सा? टाइम पेमेंट, एक्सेप्ट सब सेक्शन 4, सेक्शन 7, सेक्शन 8, सेक्शन 9, सेक्शन 10, 11, 12, कुछ एक्सपेक्टेशन है, कुछ एक्सपेक्ट है कुछ उनके पर्टिकुलर सबसेक्शन, ठीक है। उसके अलावा आपको पेनल्टी है सीधी सीधी, फाइन आपका 1,000 से 5,000 तक का लग सकता है। अगर आपने सेम गलती वापस से करी है तो फाइन 5,000 की जगह 10,000 तक एक्सटेंड हो जाएगा, और आपने कोई पर्टिकुलर कॉन्ट्रावेंशन कुछ करा है तो उसमें भी आपका सेम रहेगा 1,000 से 5,000 तक। नेक्स्ट ऑन सब्सिक्वेंट ऑन कन्विक्शन फाइन नॉट लेस, ठीक है, तो फाइन आपका बिल्कुल भी कम नहीं होगा अगर आप सब्सिक्वेंटली वही ऑफेंस करते हैं तो। नेक्स्ट, अगर आपने रजिस्टर मेंटेन नहीं किया, रिकॉर्ड मेंटेन नहीं करे, विलफुली रिफ्यूजिंग और विदाउट लॉफुल एक्सक्यूज निगलेटिंग, आप सफाई से कह रहे हो कि नहीं भाई हमने तो ये काम नहीं किया, या आप इंफॉर्मेशन फर्निश नहीं कर रहे हो, ना दे रहे हो, ना रिटर्न्स फाइल कर रहे हो, या आप विलफुली फर्निश और कॉजिंग टू बी फर्निश एनी इंफॉर्मेशन और रिटर्न जो फॉल्स है, गलत आप दे रहे हो, ठीक है। फाइन लिमिट ऑलमोस्ट सेम है इसमें भी। रिफ्यूजिंग टू आंसर, आप कोई क्वेरी का आंसर नहीं दे रहे हो, या कोई भी इस तरीके की गलती आप करते हो उसमें भी सेम है आपका फाइन 1,000 से लेके 5,000 तक। ऑन रिकॉर्ड कन्विक्शन फाइन, हो सकता है वो 10,000 तक भी जाए, सेकेंड और सब्सिक्वेंट में भी सेम है, 5,000 की जगह 10,000 तक आपका फाइन क्या हो सकता है? इम्पोज किया जा सकता है। विलफुली ऑब्स्ट्रक्टिंग एन इंस्पेक्टर इन डिस्चार्जिंग ऑफ हिज ड्यूटी, आप किसी इंस्पेक्टर के साथ पंगाबाजी कर रहे हो, कोई आया है आपके ऑफिस में, इस्टेब्लिशमेंट में इंस्पेक्ट करने, उनको आप परेशान कर रहे हो, उनको आप इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे हो, निगलेक्ट कर रहे हो, या अगर उन्होंने कोई इंफॉर्मेशन आपसे मांगी आप उनको नहीं दे रहे हो, डॉक्यूमेंट्स नहीं बता रहे हो,
उस केस में भी सेम है, 1,000 से लेके 5,000 तक का फाइन, और अगर आप सब्सिक्वेंट इवेंट अगेन कर रहे हो, कंटिन्यू कर रहे हो, तो 10,000 तक फाइन जा सकता है। ऑन कन्विक्शन फॉर एनी ऑफेंसेस एंड अगेन गिल्टी या कॉन्ट्रावेंशन आप सेम प्रोविजंस की कर रहे हो, तो इम्प्रिजनमेंट नॉट लेस देन 1 मंथ, 1 महीने से लेके 6 महीने तक की इम्प्रिजनमेंट हो सकती है। फाइन 2,000 से लेके 15,000 तक जा सकता है, और एडिशनल फाइन भी लग सकता है पर 100 रुपीज पर डे। ठीक है, ये हाई लेवल, और ज्यादा गलती अगेन अगेन और ज्यादा अगेन अगेन कर रहे हो तो इतना भी आपका इस पर्टिकुलर एक्ट में पेनल्टी दी गई है। नेक्स्ट आ जाते हैं, कुछ फॉर्म्स लिस्ट है, इतने टाइम से हम फॉर्म्स पढ़ते ही आ रहे हैं तो इसके भी पढ़ने ही हमें। पहला फॉर्म इसमें आता है फॉर्म ए, ये किसका फॉर्म है? फॉर्म ऑफ इंडिविजुअल एप्लीकेशन। ये फॉर्म किस अकॉर्डिंग फिल होगा? एज पर सेक्शन 15 सबसेक्शन 2। यहाँ पे क्या कहता है ये सेक्शन? विदिन 12 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑन विच डिडक्शंस वर मेड और डेट ऑन विच पेमेंट वॉज ड्यू एज द केस मे बी, या तो पेमेंट आपके लिए ड्यू हो या डिडक्शन हो गई हो, जो पहले है उसके विदिन 12 मंथ्स में ये फॉर्म आपका फिल हो जाना चाहिए, और ये फॉर्म सबमिट किसको होगा? इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्री। फॉर्म बी क्या कह रहा है? यहाँ पे इंडिविजुअल एप्लीकेशन है, ये ग्रुप एप्लीकेशन की बात कर रहा है, एज पर रूल 15 सब रूल 2। सेम है, विद इन 12 मंथ टाइम पीरियड सेम है इसका भी, और ये भी आपको सबमिट करना है किसको? जो आपके फैक्ट्री का इंस्पेक्टर है उसको। तो फॉर्म ए और फॉर्म बी किसकी बात कर रहे हैं? एक इंडिविजुअल एप्लीकेशन की, एक ग्रुप एप्लीकेशन की। अब बारी आती है फॉर्म सी की। फॉर्म सी कहता है फॉर्म ऑफ एप्लीकेशन बाय एन इंस्पेक्टर और पर्सन जो परमिट है बाय द अथॉरिटी और ऑथोराइज टू एक्ट। ठीक है, क्या है इसके अंदर आपका? एज पर सेक्शन 15 सबसेक्शन 2 एंड सेक्शन 16, ये भी उसी टाइम पीरियड में दिया जाएगा विद इन 12 मंथ्स। कब से कब तक? या तो डिडक्शन हो गई हो या पेमेंट ड्यू हो, जो भी पहले है या जो भी एज अ केस है। सबमिट किसको करना है? इंस्पेक्टर ऑफ द फैक्ट्री। फॉर्म डी किसका है? सर्टिफिकेट ऑफ ऑथोराइजेशन एज पर रूल 15 2, सेम टाइम पीरियड और सबमिट भी आपको सेम पर को ही करना है। फॉर्म ई एंड एफ। ई है आपका डिस्पोजल ऑफ एप्लीकेशन, नोटिस जाएगा इसका एज पर सेक्शन 15 सबसेक्शन 3। ये कब देना है? व्हेन एन एप्लीकेशन इज एंटर्ड एंटरटेन्ड अंडर सेक्शन 15 सबसेक्शन 2, तो जो अथॉरिटी हियर करेगी एप्लीकेंट और एम्प्लॉयर को एंड डायरेक्ट द एम्प्लॉयर फॉर रिफंड ऑफ डिडक्शन मेड ऑन पेमेंट ऑफ डिलेड वेजेस एंड और मेक नो डायरेक्शन इफ द एप्लीकेशन इज फाउंड टू बी मेलाफाइड। अगर एप्लीकेशन गलत है या एम्प्लॉयर अपना पॉइंट दे देता है, जब भी आपको उसका नोटिस ऑफ डिस्पोजल देना है वो इन फॉर्म ई जाएगा एज पर सेक्शन 15 सबसेक्शन 3 जाएगा। फॉर्म एफ क्या कहता है? रिकॉर्ड ऑफ ऑर्डर और डायरेक्शन किसके अकॉर्डिंग जाएगा ये? रूल 15 और 13। प्रॉपर आपका डायरेक्शन का कैसे आपके ऑर्डर और डायरेक्शन के रिकॉर्ड इसमें मेंटेन होते हैं वो आपके एज पर एक्ट इसमें जाएंगे। नेक्स्ट आता है आपका फॉर्म जी, किसका है ये? नोटिस टू रिस्पोंडेंट ऑफ द डे फिक्स फॉर द हियरिंग ऑफ अपील अंडर सेक्शन 17 ऑफ द एक्ट। एज पर सेक्शन 17 अगर कोई हियरिंग की डेट फिक्स की जा रही है उसका नोटिस यहाँ जाएगा। कब जाएगा ये? Within 30 days of the date on which order or direction was made, an appeal could be made by the employer, employee or his legal practitioner and the judge of the district court to issue the notice to the respondent of the day fixed or hearing. मतलब within 30 days जाएगा, जब आपका order pass on होगा उसके within 30 days ये वाला form भी filed होगा। यही आपका एक छोटा सा एक्ट है पेमेंट ऑफ वेजेस। ठीक है, इसी के साथ साथ ये एक्ट खत्म हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग। फॉर मोर वीडियोज यू कैन सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल।